Hello everyone, welcome back on our channel friends. This is your friend Rajnikant Bharti again in the series of awareness of hearing loss. दोस्तों हम हियरमैटिक चैनल पे हियरिंग से रिलेटेड अनेकों प्रकार की जानकारियाँ साझा करते रहते हैं। आज हम उसी कड़ी में हियरिंग से ही रिलेटेड एक महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करेंगे। जो टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, आजकल बहुत ज़्यादा लोगों में ऐसी शिकायत देखने को मिल रही है। कोरोना के बाद इसमें इजाफा हुआ है। कोरोना के बाद से इसमें और ज़्यादा लोगों को इस प्रकार की शिकायत देखी गई है। आप भी आज तक किसी न किसी को इस प्रकार की शिकायत करते हुए सुना होगा या ऐसी शिकायत के साथ देखा होगा कि उसके कानों में घंटी बजने की आवाज़ आती रहती है या उसके कानों में सनसनाहट की आवाज़ आती रहती है या कई प्रकार की उसके कानों में आवाज़ आती रहती है। इस प्रकार की समस्या को हम टिनिटस बोलते हैं। बहुत से लोग इसको कान का बजना भी बोलते हैं। इस टॉपिक पे ही आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि इसके कारण क्या होते हैं, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, क्या इसके ट्रीटमेंट हैं या और क्या इसके बारे में हम समझ सकते हैं जिससे कि हम बचें या इस प्रकार की समस्या आगे न हो या कम से कम हो। टिनिटस होता क्या है? जब आपके कान में या किसी के भी कान में ऐसी आवाज़ आने लगे जो बाहरी वातावरण की आवाज़ न हो, या और सामान्य रूप से बताएं तो जिस व्यक्ति को उसके कान में रिंगिंग साउंड या घंटी जैसी आवाज़ें या सनसनाहट की आवाज़ें आने लगती है और वो आवाज़ बाहर की नहीं होती है, बाहरी वातावरण की आवाज़ नहीं होती है, और ये आवाज़ उसको सुनाई देने लगे, लगातार सुनाई देने लगे, कभी कभी सुनाई देने लगे, तो इस समस्या को ही टिनिटस बोलते हैं। जब आपके कान में रिंगिंग साउंड, घंटी जैसी आवाज़ें आदि प्रकार की आवाज़ें आने लगती है, उस प्रकार की समस्या को टिनिटस बोलते हैं या कान का बजना बोलते हैं। बात करते हैं कॉजेज ऑफ टिनिटस के बारे में। टिनिटस क्यों होता है? ऐसा पहले बोला जाता था कि ये इडियोपैथिक टिनिटस है, यानी टिनिटस के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं होती थी। तब इसको माना जाता था कि टिनिटस के बारे में कोई ऐसी जानकारी नहीं है जिसको हम बोल सके कि टिनिटस इससे होता है। उस समय को हम इडियोपैथिक टिनिटस बोलते हैं। लेकिन आज हम इसको बोल सकते हैं कि बहुत से ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से टिनिटस हो सकता है। इसमें सबसे पहला होता है, और ये बहुत ज़्यादा लोगों को वृद्धावस्था में होता है, जिसको हम बोलते हैं एंडोलिम्फैथिक हाइड्रेट्स, यानी उसके आंतरिक कान में, कॉक्लिया में, और एक बैलेंसिंग ऑर्गन होता है वेस्टिबुलर ऑर्गन में पानी की मात्रा बढ़ जाती है, जो कि बहुत ज़्यादा दिनों तक रहने से और ये आगे चल करके मीनियस डिजीज बन जाता है। वृद्धावस्था में ये आम बात हो जाती है, जिसमें चक्कर आने जैसी समस्या, हेयरिंग लॉस जैसी समस्या हो जाती है। कुछ भी हो, टिनिटस जिस प्रकार का भी हो, टिनिटस का इलाज पॉसिबल है। इसीलिए किसी भी प्रकार की समस्या इस प्रकार की अगर आपको हो रही है या आपके किसी जानने वाले को हो रही है, तो इसको ईएनटी सर्जन को दिखाने चाहिए। ईएनटी सर्जन इसके कारण जानने की कोशिश करते हैं। कई प्रकार के ऑडियोलॉजिकल असेसमेंट, रेडियोलॉजिकल असेसमेंट करा करके वो इसके कारण ढूंढने की कोशिश करते हैं कि टिनिटस क्यों हो रहा है, तो उसको करने चाहिए। इसके टिनिटस होने के कारण में एक और महत्वपूर्ण कारण होता है दवाओं का दुष्प्रभाव। कई ऐसी दवाओं का ग्रुप है, जैसे एस्पिरिन ग्रुप है, इस प्रकार के एनर्जेटिक टैबलेट्स बहुत ज़्यादा लोग पेन किलर खाते हैं, या ऐसी कई ऐसी दवाएं हैं जो कि हमारी बॉडी को डायरेक्ट इफ़ेक्ट करती है, हमारे कान को डायरेक्ट, हमारे कान के नसों को डायरेक्ट नुकसान पहुंचाती है। तो इस प्रकार के दवाओं से बचना चाहिए, इसके कम से कम उपयोग करने चाहिए, या बिना डॉक्टर के कंसल्ट से इस प्रकार की दवाओं को उपयोग नहीं करना चाहिए। इसके बाद से होता है कि बहुत ज़्यादा नॉइज वाले स्थान पे जाने से भी टिनिटस हो सकता है, क्योंकि टिनिटस होने का मुख्य कारण हमारे आंतरिक कान में नर्व सेल्स, हेयर सेल्स का डैमेज होना होता है। ये प्रमुख कारण होता है। होने को बहुत कारण होते हैं, जैसे कि टिम्पैनिक मेम्ब्रेन में दिक्कत होती है, परफोरेशन होता है, उसमें भी टिनिटस के चांसेस होते हैं लेकिन कम होते हैं। उसके बाद से टिम्पैनोस्क्लेरोसिस होता है, ऑटोस्क्लेरोसिस होता है, जिसमें हमारी कान की बोन्स जो होती है वो चिपक जाती है। हमारे कान के बोन्स और जो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है उसमें स्टिफनेस आ जाती है। इस प्रकार के और ईयर बैग से भी टिनिटस हो सकता है। ऐसा देखा गया है
सर्जरी के बाद भी कई बार टिनाइटस हो जाता है, सर्जरी के बाद से कई बार दवाओं का इफेक्ट हो जाता है या ऐसा कुछ इफेक्ट हो जाता है नर्व्स पे कि टिनाइटस जैसी समस्या देखने को मिलती है। इस प्रकार के टिनाइटस को हम इलाज कर सकते हैं। इसके लिए हमको डॉक्टर्स के समय से मिलने चाहिए। इसको अवॉइड करने से बहुत ज़्यादा समस्या हो जाती है। ज़्यादा समस्या होने पे, जैसा कि आपको पता है, किसी भी प्रकार की समस्या अगर ज़्यादा होती है तो उसके रिकवर होने के चांसेस, उसको सही होने के भी बहुत ज़्यादा मेहनत करने पड़ते हैं या बहुत ज़्यादा कम चांसेस होते जाते हैं। जितनी सीवियरिटी उतना चांसेस कम होता है। और कई प्रकार की इस प्रकार की होते हैं, जिससे कि हमको हाइपोथायराइडिज्म होता है। बहुत ज़्यादा थायराइड होने से भी टिनाइटस के चांसेस होते हैं। शुगर, ब्लड प्रेशर में कई बार बहुत ज़्यादा हाई ब्लड प्रेशर होने से इससे भी अस्थायी टिनाइटस होता है। उसी समय बहुत ज़्यादा टिनाइटस जैसी समस्या होने लगती है। जैसे उसको सही कर सकते हैं, ब्लड प्रेशर सही कर दीजिए, टिनाइटस जैसी समस्या कम होती है। ऐसा कई बार देखा गया है। इसके ट्रीटमेंट्स क्या होते हैं? ट्रीटमेंट्स जैसा कि पहले बोल देते थे कि टिनाइटस का कोई इलाज नहीं, बिल्कुल ऐसा बोल सकते हैं कि टिनाइटस का एक ऐसा कोई इलाज नहीं जिससे कि हर प्रकार के टिनाइटस, हर व्यक्ति का टिनाइटस का इलाज हो जाए। लेकिन ऐसा बहुत सारे ऐसा रोग है जिसका एकमात्र इलाज नहीं है, उसको कम ही कर सकते हैं। जैसे शुगर है, थायराइड है, इस प्रकार की। तो ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए टिनाइटस जैसी समस्या को सही नहीं कर सकते हैं। टिनाइटस जैसी समस्या इलाज पॉसिबल है या इसको कम कर सकते हैं। इसके ट्रीटमेंट में कई एक्सरसाइज होते हैं। उस एक्सरसाइज को कर करके टिनाइटस की समस्या को कम कर सकते हैं या ख़त्म कर सकते हैं। दवाएं भी होती है टिनाइटस जैसी समस्या को कम करने के लिए। कई दवाएं ऐसी बनी हुई है। कई प्रकार से डॉक्टर सर्जरी भी एडवाइज करते हैं। थोड़ा कम होता है लेकिन सर्जरी भी इसमें होती है। उसके बाद से अगर किसी प्रकार की टिनाइटस की समस्या इस प्रकार से सही नहीं होती है तो टिनाइटस मास्कर्स आता है, जिसमें हमको इस प्रकार के व्यक्ति को वाइट नॉइज मेकर मशीन आती है। उससे हम टिनाइटस को मास्क करने के लिए नॉइज देते हैं। या कई प्रकार से डॉक्टर ऐसा एडवाइज करते हैं, जब आप सोते हैं तो म्यूजिक बजा लीजिए या कई प्रकार के ऐसे यंत्र बजा लीजिए जिससे कि आपका काम थोड़ा सा बिजी हो जाए। टिनाइटस जैसी समस्या तब ज़्यादा समझ में आती है जब एकांत, बहुत ज़्यादा सन्नाटे में बैठिए या सोते समय। तो इस प्रकार के टिनाइटस को सही किया जाता है। हेयरिंग ऐड आता है। हेयरिंग ऐड में अगर हेयरिंग लॉस जैसी समस्या है आपको, तो हेयरिंग ऐड में टिनाइटस मास्कर्स मशीन आती है। उसमें उस दोनों फीचर्स हो जाता है। हेयरिंग लॉस की समस्या भी सॉर्ट आउट हो जाती है, टिनाइटस की भी छुटकारा उसमें मिलने के चांसेस होते हैं या कम किया जा सकता है। इस प्रकार की दवाओं के या कई प्रकार के ट्रीटमेंट से टिनाइटस को कम किया जा सकता है या ख़त्म भी किया जा सकता है। इस प्रकार से टिनाइटस जैसी समस्या से छुटकारा पा सकते हैं या टिनाइटस जैसी समस्या से बच सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। आगे वीडियो में बात करेंगे टिनाइटस के बारे में ही, कॉजेज और क्या ट्रीटमेंट हो सकते हैं। इसके लिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए इतना ही।